Hello dear students of 5th class, I hope you all are good and well at your homes. As you know that you are reading the second chapter, that is noun. And in previous video you have read the definition of noun and kinds of noun. And in this video we are going to start a new topic, that is countable and uncountable noun. So let's begin the topic. As you all know, nouns are only naming words. Every person, everything, every place have a name in this world. Okay, there is not a single object without the name. Everything has a name, right? So we can say that all naming words are noun. दुनिया में जितने भी नाम हैं सब क्या है, nouns हैं. जिस भी चीज का नाम है दुनिया में, we can say that is noun. Okay, now talk about the noun, countable noun. What is countable noun? A countable noun is a noun that can be counted. It means that we can count. The naming words that we can count are called countable noun. Simple. If you can count a noun, that means it is countable noun. Clear? Are you getting my point? If you can count any name, if you count any naming word, that means this is your countable noun, right? In this example, the class has many chairs. You can count the chairs. Okay, I have a doll, you can count it. They are friends, you can count the friends. And those are mangoes tree, you can also count the mangoes trees. Okay, the first example says the class has many chairs. Class mein bahut sari kursiyan hain. And the chairs, the quantity of the chairs, you can count them. How many chairs? One chair, two chairs, three chairs, four chairs. How many chairs are there in the class? You can count them. Clear? आप गिन सकते हैं क्लास की जो कुर्सियां हैं, आप उनको गिन सकते हैं. बिकॉज द चेयर इज नाउन, राइट? सो एंड यू कैन काउंट द क्वांटिटी ऑफ दिस नाउन. सो वी कैन से दैट इज अवर काउंटेबल नाउन. सिमिलरली इफ यू टॉक अबाउट द सेकेंड एग्जाम्पल, आई हैव अ डॉल. डॉल इज अ नाउन, राइट? डॉल एक नाम है. So we can say doll is a noun, and you can count the doll. You can count the quantity of this doll. I have a doll. A doll means मेरे पास एक doll है. कितनी doll है? एक doll है, right? You can count. So it is a countable noun. The third example says they are friends. वे मित्र हैं. Friends means मित्र. How many friends? You may count them. आप गिन सकते हैं. एक friend है, दो friend है, तीन friend है. कितने friends हैं उसके, है ना? So if you count the quantity, so you can say that is countable noun. The fourth one is those are mango tree. वे आम के पेड़ हैं. कितने आम के पेड़ हैं? Right? How many trees are mangoes? There are so many trees. बहुत सारे आम के पेड़ हो सकते हैं, तो आप उनको गिन सकते हैं. तीन हैं, चार हैं. So the conclusion is that if you can count the noun, that will be our countable noun, right? And the countable noun, if we talk about the forms of countable noun, it has two forms, singular form and plural form, right? Singular means ekvachan and plural means bahuvachan. If there is only one naming word, we will say that is singular noun. Got my point? And if there is two or more than two naming words, then we will say it is our plural countable noun. Agar ek se zyada noun honge, ek se zyada countable noun honge, to unko kahenge plural countable noun. Aur agar keval ek countable noun होगा, then we'll say this is our singular countable nouns. In this example, the class has many chairs. It is showing that the quantity of chairs are lots of. बहुत सारी कुर्सियां हैं, right? It is
मोर देन टू, इट कैन बी टू, इट कैन बी मोर देन टू, दो भी चेयर्स हो सकती हैं क्लास में, दो से ज़्यादा भी हो सकती हैं, लेकिन कैसे हैं, प्लूरल फॉर्म में हैं, सो वी कैन से इट इज़ प्लूरल काउंटेबल नाउन, राइट। द सेकेंड सेज आई हैव अ डॉल, हाउ मैनी डॉल्स, देर इज ओनली वन डॉल, इट मीन्स इट इज़ अ सिंगुलर काउंटेबल नाउन, राइट। दे आर फ्रेंड्स, वह क्या हैं, मित्र हैं, फ्रेंड्स प्लूरल एस लगा है, इट मीन्स प्लूरल काउंटेबल नाउन, एक से ज़्यादा मित्र हैं, एक से ज़्यादा फ्रेंड्स हैं, सो विल से दिस इज अवर प्लूरल काउंटेबल नाउन। एंड द लास्ट वन इज दोज आर मैंगो ट्रीज, इट मीन्स मोर देन टू, और इट कैन बी थ्री, इट कैन बी फोर, इट कैन बी फाइव, सो विल से दिस इज अवर प्लूरल काउंटेबल नाउन, राइट। गेटिंग माई पॉइंट, अगर एक नाउन होगा तो उसको कहेंगे सिंगुलर काउंटेबल नाउन, और अगर एक से ज़्यादा होगा, दो होंगे, तीन होंगे, चार होंगे या पांच होंगे, एक से ज़्यादा होंगे, दो से ज़्यादा होंगे, सो विल से दिस विल बी अवर अनकाउंटेबल प्लूरल नाउन, सॉरी काउंटेबल प्लूरल नाउन। सो नाउ विल टॉक अबाउट द सेकेंड वन, दैट इज अवर अनकाउंटेबल नाउन। As you can see the definition, an uncountable noun is a noun that cannot be counted. Simple. If we cannot count any noun, that means it is uncountable noun. अगर हम किसी noun को गिन नहीं सकते हैं तो वो हमारा कैसा noun होगा? अनकाउंटेबल नाउन होगा। अगर गिन सकते हैं दैट विल बी अवर काउंटेबल नाउन, और अगर नहीं गिन सकते हैं दैट विल बी अवर अनकाउंटेबल नाउन। फॉर एग्जाम्पल, प्लीज गिव मी वाटर, राइट। वाटर इज अवर नाउन, वाई, बिकॉज इट इज शोइंग अ नेम ऑफ अ थिंग, एक थिंग के नाम को दिखाता है, वाटर क्या है, वाटर इज अ नेम ऑफ थिंग, सो वाटर इज अवर नाउन। बट कैन वी काउंट इट, कैन वी से दैट वन वाटर, टू वाटर, थ्री वाटर, फोर वाटर, हम ऐसा बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते, एक वाटर, दो वाटर, तीन वाटर, वी कैन नॉट से लाइक दिस, राइट, बिकॉज वी कैन नॉट काउंट इट, देयर फोर वाटर इज अवर अनकाउंटेबल नाउन। गेट माई पॉइंट? ओके। सिमिलरली इन द सेकेंड एग्जाम्पल, मिल्क इज अवर नाउन, राइट, देयर इज मिल्क इन द फ्रिज एंड मिल्क इज अवर नाउन, राइट, एंड वी आर नॉट एबल टू काउंट इट। कैन वी से वन मिल्क, टू मिल्क, थ्री मिल्क, फोर मिल्क? नो, वी कैन नॉट से, सो देयर फोर इट इज अवर अनकाउंटेबल नाउन, राइट। एंड द लास्ट वन इज ही सेल्स ब्रेड एंड कॉफी, सिमिलरली वी कैन नॉट काउंट ब्रेड एंड कॉफी, देयर फोर इट इज नाउन, बट इट इज अनकाउंटेबल नाउन, बिकॉज वी आर नॉट एबल टू काउंट दीज, ब्रेड एंड कॉफी वी कैन नॉट काउंट देम, राइट। सो ब्रेड एंड कॉफी, वाटर एंड मिल्क आर अवर अनकाउंटेबल नाउन, बिकॉज वी आर नॉट एबल टू काउंट देम, राइट। जिन चीज़ों को हम गिन सकते हैं उन चीज़ों को हम काउंटेबल नाउन में लाएंगे, और जिनको हम नहीं गिन सकते हैं उनको हम किस में लाएंगे? अनकाउंटेबल नाउन में लाएंगे। सो आई होप यू वुड हैव अंडरस्टूड काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन, क्लियर। नाउ लेट्स टॉक अबाउट यूअर एक्सरसाइज दैट इज गिवन हियर एज प्रैक्टिस टाइम टू। हियर क्वेश्चन नंबर डी, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू रिकग्नाइज द काउंटेबल नाउन्स एंड अनकाउंटेबल नाउन्स, राइट, एंड आफ्टर दैट यू विल राइट सी इन फ्रंट ऑफ द काउंटेबल नाउन, ओके, एंड यू विल राइट यू इन फ्रंट ऑफ अनकाउंटेबल नाउन्स, यू मीन्स अनकाउंटेबल नाउन्स एंड सी मीन्स countable nouns, right? Okay, for example, the first one is sugar. Can we count it? क्या हम गिन सकते हैं इसको? Can we say one sugar, two sugar, three sugar? मुझे एक sugar देना, give me a sugar, give me two sugar. We can say no, we cannot say. This is wrong. So because we cannot count the sugar, sugar is noun, but we cannot count it. So sugar is our अनकाउंटेबल नाउन, सो विल राइट इन फ्रंट ऑफ सुगर यू, यू फॉर अनकाउंटेबल नाउन। सिमिलरली ग्रोथ, क्या हम ग्रोथ को गिन सकते हैं? नो, वी कैन नॉट काउंट,
therefore growth is uncountable noun, right? Salt, salt means number. Can we count it? No, we cannot count it. One salt, two salt, हम इसको इस तरीके से नहीं बोलते हैं, मुझे एक नमक देना, दो नमक देना, it is wrong. So sugar is our uncountable noun. We'll write U in front of salt. Fourth one is wisdom. Wisdom means बुद्धिमानी. We cannot count wisdom, so we'll write U in front of wisdom. Oil, oil means तेल. One oil, two oil, no, we cannot say like this. Okay, so it is uncountable noun. We'll write U in front of oil. Lions, can we count? Yes, हम lions को गिन सकते हैं. एक शेर, दो शेर, तीन शेर. How many lions? There can be one or more than one, right? So we can count lions. So we'll write C in front of lions. हम lions के सामने क्या लिखेंगे? C लिख देंगे. Sister, sister को हम गिन सकते हैं? Yes, we can definitely count sister. I have a sister, I have two sister. मेरे पास एक बहन है, मेरी दो बहनें हैं. We can count them. So we'll write C. C means countable noun. In front of C, we'll write in front of sister, we'll write C. Soldier, soldier means sainik. Yes, definitely we can count them. Friend, we can count them, so we'll write C. Okay, oranges, we can count them. Ring, we can also count them. Hair, this is an interesting topic. Hair, hair means bal. Some people says hair is uncountable noun. Hum inko gin nahi sakte hain, right? But if a man who has only four hair इन हिज हेड, अगर उसके कोई आदमी है और उसके सिर पे अगर केवल चार बाल हैं या पांच बाल हैं, राइट, तो क्या हम उसको गिन सकते हैं? यस, वी कैन डेफिनेटली काउंट दी हेयर्स, राइट. हम हेयर को क्या कर सकते हैं? गिन सकते हैं, राइट. और इसलिए क्या हो जाएगा? हेयर, हेयर विल बी अवर काउंटेबल नाउन, राइट. हेयर इज अ काउंटेबल नाउन. यह एक काउंटेबल नाउन है, हम गिन सकते हैं. सर के सारे बालों को तो नहीं गिना जा सकता एक साथ, लेकिन अगर सर में कम बाल हैं तो हम क्या कर सकते हैं? उनको गिन सकते हैं. अब भाई सपोज किसी के सर से बाल नीचे गिर गए तो जमीन पे पड़े हैं, तो हम उनको क्या कर सकते हैं? गिन सकते हैं. वन हेयर, टू हेयर, थ्री हेयर, राइट. वी आर एबल टू काउंट देम. सो हेयर विल बी अवर काउंटेबल नाउन. इट इज नॉट अनकाउंटेबल नाउन, इट इज काउंटेबल नाउन. ओके, नाउ पेपर, पेपर वी कैन काउंट देम. वन पेपर, टू पेपर, गिव मी अ पेपर, गिव मी टू पेपर, इट इज काउंटेबल. डॉक्टर, यस, वी कैन काउंट द डॉक्टर्स. ओके, ऑनेस्टी, ऑनेस्टी मीन्स ईमानदारी. कैन यू काउंट? नो, वी कैन नॉट काउंट. हॉर्स, यस, वी कैन काउंट देम. काइंडनेस, वी कैन नॉट काउंट देम. एप्पल्स, यस, वी कैन काउंट. ओके, थॉट, वी कैन नॉट काउंट. एंड मिल्क, मिल्क इज, एज यू रेड अबाउट मिल्क, इट इज अवर uncountable noun. So you will write it in your fair copy in good handwriting. And now this is time to wind up the video. So please be safe and be happy. Goodbye.